नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मनोहर नामदेव और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं बच्चों में खांसी होना। बच्चों में खांसी होना आम बात हो गई, क्योंकि बच्चों का जो इम्यून सिस्टम होता है वो बहुत ही वीक होता है। इसके कारण बच्चों को श्वास नली और फेफड़ों में जल्दी इन्फेक्शन हो जाता है, जिसके कारण बच्चों को बार बार खांसी होती है और गला खराब हो जाता है। और खांसी भी इतनी ज्यादा होती है कि बच्चे की छाती में दर्द होने लग जाता है। जब बच्चे को खांसी होती है तो खांसते खांसते बच्चे का सांस फूलने लगता है और छाती में बलगम की गड़गड़ाहट की आवाज आती है। जब बच्चा सांस लेता है तो छाती में गड़गड़ाहट की आवाज आती है और खांसी इतनी तेज होती है कि बच्चे को कभी कभी छाती में और बसले में दर्द शुरू हो जाता है और कभी कभी उल्टी भी हो जाती है। खांसी भी दो तरह की होती है। एक में खांसी सूखी खांसी चलती है जिसमें कोई तरह का बलगम नहीं आता है, और दूसरी बलगम वाली खांसी होती है जिसमें खांसते समय बलगम आता है फेफड़ों से। दोस्तों, अब मैं बताऊंगा बच्चों को खांसी क्यों होती है, इसका क्या कारण है या किस वजह से बच्चों को खांसी होती है। दोस्तों, इसमें पहला कारण है जब किसी बच्चे को किसी चीज से एलर्जी होती है, जैसे धूल से, मिट्टी से, डस्ट से या किसी भी प्रकार की कोई चीज से एलर्जी होती है, तो उससे भी बच्चे को गला खराब रहता है, नाक में से पानी आता है, छींका आती है और खांसी भी हो जाती है साथ में। तो सबसे पहले पता करना पड़ेगा किसी चीज से एलर्जी तो नहीं है। अगर किसी चीज से बच्चे को एलर्जी है तो उस एलर्जी से फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है और खांसी हो जाती है बच्चे को। दोस्तों, बच्चों में खांसी की एक ये भी वजह है, कई बार सिगरेट या स्मोकिंग के धुएं से भी बच्चे को खांसी हो जाती है। जब बच्चे को खांसी होती है तो बच्चा बहुत ही इरिटेट होने लग जाता है। रात में खांसी होती है तो नींद नहीं आती है और बहुत ही परेशान हो जाता है बच्चा। अब दोस्तों, बात करते हैं बच्चे को खांसी कैसे ठीक की जाए। जैसे किसी चीज से एलर्जी है बच्चे को, तो उस एलर्जी से हम बचाव करेंगे ताकि बच्चे को खांसी ना होए। तो बच्चे को अपन ठंडी चीजें खिलाने में परहेज करेंगे ताकि बच्चे को खांसी ना होए। दोस्तों, मैं अब आपको बताऊंगा बच्चे में अगर खांसी हो गई है तो उसको कौन सी मेडिसिन दोगे जिससे बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, इसमें होम्योपैथी की एक मेडिसिन है बच्चों में जिससे बहुत ही जल्दी खांसी ठीक होती है। दोस्तों, एलेंस कंपनी की ऑक्सीड्रोस ड्रॉप आती है जो बच्चों में खांसी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, जिससे बहुत ही जल्दी खांसी ठीक होती है। दोस्तों, जो ये आप पिक्चर देख रहे हो, एलेंस कंपनी की ऑक्सीड्रोस ड्रॉप होती है। ये बहुत ही अच्छी दवाई है जिसमें दोनों प्रकार की खांसी को ठीक करती है। दोस्तों, ये सूखी खांसी में भी काम आती है और बलगम वाली खांसी है तो उसको भी ठीक करती है दोस्तों। और साथ में छाती में गड़गड़ाहट होती है बच्चे को, उसको भी ठीक करती है और बलगम को बाहर निकालती है। दोस्तों, ऑक्सीड्रोस ड्रॉप में कंपोजिशन कौन कौन से है दोस्तों, उसमें पहला है ऑसिमम सेंटम, जस्टिसिया, ड्रोसेरा, रूमैक्स, बेलाडोना, स्पॉन्जियोटोस्टा, इपिकॉक, अरेलिया, कोक्कस, एंटीमोनियम टार्ट। ये कंपोजिशन है दोस्तों। ये तो होम्योपैथिक कंपोजिशन बहुत ही अच्छा कारगर है और बच्चों में बहुत ही जल्दी खांसी ठीक होती है। बच्चों को ये दवाई देनी कैसे है, तो आधे कप पानी में ऑक्सीड्रोस ड्रॉप की 10 बूंद डाल के दिन में 3 से 4 बार पिलानी है दोस्तों। जैसे जैसे खांसी ठीक होती है वैसे वैसे इसकी डोज कम करनी दोस्तों। इसको 2 टाइम दे सकते हो, सुबह और शाम। दोस्तों, अगर बच्चे में खांसी है तो बच्चे को ठंडी चीजें, खट्टी चीजें से परहेज कराएं, खट्टी चीजें ना खिलाएं ताकि बच्चे को खांसी जल्दी ठीक होए। जब हम कोई भी रोग में बचाव करते हैं तो वो रोग बहुत ही जल्दी ठीक होता है दोस्तों, आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, और अगर आपको इस खांसी के बारे में कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट कीजिए ताकि मैं आपको उसका जवाब दे सकूं। और अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि जब भी मैं नए नए वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, आपको उसकी जानकारी मिलती रहे। आज का टॉपिक यही समाप्त होता है। धन्यवाद।